नीसू देसवाल टोचन किंग। दोस्तों नीसू देसवाल के सब्सक्राइबर बोल रहे हैं और बहुत से लोग बोल रहे हैं स्वराज ट्रैक्टर ने उनकी जान ली है। ये सच है या फिर झूठ है, इस वीडियो में हम आपको बता देंगे। लेकिन उसे जानने से पहले हम चलिए थोड़ा नीसू भाई के बारे में जान लेते हैं। नीसू देसवाल ये फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूबर ट्रैक्टर की वीडियो डालकर अच्छे पैसे कमाते थे। नीसू देसवाल भाई ने बहुत कम उम्र में लाखों लोगों के दिलों में जगह बना ली थी। उनके पास दो ट्रैक्टर थे, एक जॉन डियर था और एक स्वराज ट्रैक्टर था, जो कि दोनों मॉडिफाइड थे। इन्होंने दोनों ट्रैक्टर में कम से कम 5 से 10 लाख रुपए लगा दिया था, क्योंकि इनको टोचन करना बहुत अच्छा लगता था। चलिए दोस्तों जानते हैं स्वराज ट्रैक्टर ने क्या उनकी जान ली थी। लेकिन उसे जानने से पहले आप नीसू देसवाल भाई के लिए कमेंट बॉक्स में ओम शांति जरूर लिखे अपने नाम के साथ। दोस्तों ऐसा नहीं है कि वो मनूज था, उन्होंने इससे पहले भी इस पे स्टंट करे थे। वो उनका पीछे का डीजे सिस्टम टूटने की वजह से वो ट्रैक्टर पलट चुका था।